नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का हमारे YouTube चैनल में। दोस्तों, उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग द्वारा दोस्तों यूके ट्रिपल एस सी के द्वारा आपका जो ये सूचीकार के पदों पर दोस्तों टाइपिंग टेस्ट होने वाला था। दोस्तों, इसके प्रवेश पत्र एडमिट कार्ड जारी कर दिए गए हैं। दोस्तों, तो आप लोग यूके ट्रिपल एस सी की ऑफिशियल साइट में या फिर दोस्तों मैं अपने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दोस्तों लिंक प्रोवाइड करवा दूंगा। आप लोग वहां से भी अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं दोस्तों। और जिन बच्चों की भी टाइपिंग है उनको बहुत बहुत शुभकामनाएं दोस्तों। और मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करना। ऐसे ही आप लोगों को